दोस्तों हम सब आ चुके हैं और यहाँ पे दोनों नदी अलकनंदा और ये दोनों नदी मिलती है आपस में, नहीं अलग अलग। अलकनंदा ये है और ये धौली ये गंगा जी है और ये अलकनंदा जी है। अलकनंदा धौली दोनों आपस में मिलते हुए जैसा कि आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं।